शादी ब्याह वाला वीडियो एडिट करना है तो यही सब पीसी चलता है और इस पीसी में आराम से गेमिंग भी हो जाएगा, ट्रेडिंग भी हो जाएगा, म्यूजिक वीडियो से लेके शादी ब्याह वाला वीडियो, हर तरह का वीडियो एडिट कर सकते हो आराम से। चलो अब मुद्दा का बात करते हैं, इसमें कौन कौन सा पार्ट लगेगा, कितना प्राइस आएगा। इस पीसी को बिल्ड करने में दिमाग बोले तो प्रोसेसर यूज हुआ है i5 का 12 जनरेशन F सीरीज वाला, जिसमें 6 कोर 12 थ्रेड देता है, जिसका फ्रीक्वेंसी 2.5 गीगाहर्ट्ज होता है। उसको बूस्ट करके 4.4 तक ले जाया जा सकता है और एक साथ मल्टीपल काम भी कर रहे हो तो आराम से कर सकते हो, काहे कि फेमस है प्रोसेसर इसी के लिए। और रैम DDR5 में 5200 मेगाहर्ट्ज वाला 16 GB कॉर्सर कंपनी का, और रैम तो वही कंपनी अच्छा है जो चले भैया, तो आंख बंद करके इसको ले सकते हो, एक नंबर कंपनी। और SSD WD का ब्लैक, जिसमें 7300 MBPS का स्पीड देता है। ब्लैक टॉप मॉडल होता है WD का। ब्लैक बोले तो खतरनाक स्पीड, ये है 1 TB का। और हाँ, नॉर्मल से थोड़ा महंगा भी आता है दोस्त। और ये सब के लिए मदरबोर्ड है B760M गेमिंग मदरबोर्ड। पहली बात तो ये DDR5 है 1700 सॉकेट वाला, और इसमें रैम का 2 स्लॉट, NVMe का 2 स्लॉट, एक ग्राफिक्स कार्ड और ब्लूटूथ वाईफाई भी है। बोले तो टंच मदरबोर्ड है। और ब्रांड का बात करें तो गीगाबाइट है दोस्त, ट्रस्टेड ब्रांड। ग्राफिक्स कार्ड सबसे मेन RTX 3060 12 GB वाला, वीडियो एडिटिंग के लिए अच्छा है। और अभी तो रेट कम भी हो गया, इसलिए धड़धड़ा के बिक भी रहा है। बोले तो अच्छा परफॉर्मेंस में बजट में आ जाता है ये ग्राफिक्स कार्ड। और ये सब को संभालने के लिए 650 वाट 80+ ब्रॉन्ज कूलर मास्टर का पावर सप्लाई, और ये सब सामान फिट हो जाने लायक जेब्रॉनिक्स का वाइट कैबिनेट, इसमें अच्छा खासा स्पेस भी है। अब फाइनली पीसी को करते हैं बिल्ड। मदरबोर्ड को ओपन करें, इसमें लगाएंगे प्रोसेसर, रैम, SSD, फैन। फाइनली मदरबोर्ड का सेटअप हो गया रेडी। अब इसको कैबिनेट में आराम से फिट करते हैं।
अब तुमको इसका प्राइस जानना है तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और हमारे वेबसाइट पे विजिट करके ज्यादा जानकारी ले सकते हो। तुम भी अपना कस्टम पीसी बनाना चाहते हो तो आओ हमारे वेबसाइट पे व्हाट्सअप का नंबर पे करो व्हाट्सअप। और वीडियो अच्छा लगा तो ठोक दो लाइक, कुछ मन में है तो कर दो कमेंट, और हाँ चैनल सब्सक्राइब करते हुए जाना। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।